नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार आजकल ये बहुत बड़ी समस्या चल रही है। बहुत लोग इससे जो है परेशान हैं, बहुत ज़्यादा इस समय चल रहा है। तो इससे कैसे निजात पाई जाए, एक ऐसा हम घरेलू नुस्खा लेकर के आपके सामने आए हैं जिसको आप अगर प्रयोग करेंगे तो 100% आपको फ़ायदा मिलेगा। आपको जुकाम, खांसी, बुखार बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा और आप 2-3 दिन ही करेंगे यूज तो आपको तुरंत पूरा फ़ायदा मिलेगा। आप बच्चे से लेकर बूढ़ी तक सभी लोग यूज कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। और इसके साथ साथ दोस्तों, इसकी जो सामग्री है वो आपकी किचन में ही सभी के घरों में उपलब्ध होती है और जो है ये सस्ती भी है। आप लोग इसका करके प्रयोग देखें तो आपको जो है कोई भी एलोपैथिक दवाई भी नहीं लेनी पड़ेगी और आप जो है बिल्कुल आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके लिए आप क्या करें, एक भगोना लें या पैन लें, जिसे मैंने ले लिया है, और इसमें 1 गिलास पानी लगभग 300 ml, ये देखिए ये 1 गिलास पानी हमने लिया है, इसमें डाल देते हैं। ये देखिए मैंने डाल दिया है। अब इसके अंदर हम जो सामग्री लेंगे वो आपको बता रहे हैं हम। तो दोस्तों, 1 चम्मच हम अजवाइन लेते हैं। ये देखिए 1 चम्मच हमने अजवाइन ली है और इसी पैन में डाल देते हैं। 1 चम्मच अजवाइन ली हमने। इसके बाद फिर हम आपको 4-5 काली मिर्च आपकी कुटी हुई होनी चाहिए। ये देखिए मैंने कूट ली है। आपको पाउडर नहीं होना चाहिए, आप घर पर कूट लें। ये आप इसको ये आप डाल दें। ये देखिए मैंने इसमें डाल दी है। इसके बाद फिर हम एक छोटा सा टुकड़ा, एक छोटा सा ये दालचीनी का टुकड़ा है, आप इसकी जगह पाउडर भी यूज कर सकते हैं, इसमें हम डाल देते हैं। इसमें हम लौंग 3 डाल देते हैं। ये देखिए मैंने 3 लौंग डाल दी हैं। के बाद में हम 3 हरी इलायची, ये देखिए हरी इलायची है, मैंने कूट ली है, इसको डाल देते हैं इसी में। ये देखिए मैंने डाल दी है, ये पूरा ये मैंने डाल दी है, हरी इलायची डाल दी है। इसके बाद 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा, ये देखिए 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा है, इसको हम इसी में कद्दूकस कर देते हैं। ये देखिए मैंने कर दिया है। दोस्तों, इसके बाद 1/4 चम्मच काला नमक हमने इसमें मिला देते हैं और इसके बाद में हम 1/4 चम्मच हल्दी का पाउडर। इसके बाद दोस्तों 1/4 चम्मच ये देखिए हल्दी का पाउडर इसमें मिला दिया और दोस्तों इसके बाद में दोस्तों इसके बाद में थोड़ा सा गुड़, ये देखिए गुड़। अगर जिसको डायबिटीज है दोस्तों वो गुड़ ना डालें, तो ऐसे ही रखें, कोई बात नहीं। और इसको हम इसी में गुड़ डाल देते हैं, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा हम गुड़ डाल देते हैं। इसके बाद इसको हम गरम करते हैं, गैस पर इसको हम गरम करेंगे, काढ़ा बनाएंगे। इसमें लगभग आधा पानी जब रह जाए, काढ़ा आधा रह जाए, जैसे 1 गिलास हमने गिलास पानी डाला 300 ml, जब 150 ml रह जाए, आधा गिलास रह जाए, तब हम उतार लेंगे। धीमी आंच में इसको पकाएंगे। अब मैं पकाने जा रहा हूं दोस्तों। अब ये काढ़ा बन करके तैयार हो गया, लगभग आधा रह गया है, ये आधा रह गया है, लगभग 8-10 मिनट तक ये पका है। अब इसको हम इस छोटे से गिलास में ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जो काढ़ा बन करके तैयार हो गया है। इसको आप हल्का गुनगुना सुबह और शाम को, सुबह खाना खाने के बाद और शाम को खाना खाने के बाद सोने के पहले आप इसको आप जो है पी लें। अगर बच्चे हैं तो इसका जो है 3-4 चम्मच सुबह शाम, और आप लोग जो है लगभग आधा कप हो जाएगा, आधा कप सुबह आधा कप शाम को आप खाना खाने के बाद में पिए। आपको 2-3 दिन में ही आपको सर्दी जुकाम, खांसी, बुखार, वायरल फीवर में बिल्कुल आराम मिल जाएगा। ये इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इसमें जो भी सामग्री है सब दोस्तों बहुत ही अच्छी सामग्री है।
ये अजवाइन आपकी जो है बहुत ही फ़ायदेमंद है। काली मिर्च जो है आपकी जो है बुखार को बिल्कुल सही करती है। दालचीनी आपकी खराश को, जुकाम को, खांसी को ठीक करती है। और आपकी अदरक जो है खांसी को भी हल करती है। और आपका जो हल्दी है वो एंटीबायोटिक है। आपकी जो है जो भी है बुखार, जुकाम, खांसी सबको ये पूरा आराम मिल जाएगा। और आपका कोई भी इसका दोस्तों साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसको जो है आप यूज करेंगे तो आप देखेंगे आपको बिल्कुल एक दिन में ही वैसे तो आराम मिल जाएगा, तुरंत ही आराम मिल जाएगा। 2-3 दिन आप यूज करेंगे सुबह शाम तो आपको 100% आराम मिल जाएगा। और ये बिल्कुल निरापद है, चाहे बच्चे हों, बुजुर्ग हों, युवा हों, सभी लोग इसका आसानी से यूज कर सकते हैं। बस बच्चों को बस 2-3 चम्मच बच्चों को 2-3 चम्मच सुबह शाम दें। 2-3 चम्मच, 3 चम्मच सुबह और 3 चम्मच शाम को खाना खाने के बाद में। और बुजुर्ग लोग आधा कप या युवा वर्ग आधा कप सुबह खाना खाने के बाद में। दोस्तों खाना खाने के लगभग आधा घंटे बाद दें, आधा तुरंत नहीं। और शाम को सोने के पहले खाना खाने के बाद में करीब आधा घंटा बाद या पौन घंटा बाद आप इसको यूज दें और चुपचाप सो जाएं। आपको कोई भी इसका साइड इफेक्ट नहीं है, बिल्कुल आराम मिलेगा। तो दोस्तों ये हमारा वीडियो कैसा लगा? दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, अगर आप चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। और पुनः मैं अगली वीडियो मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।